आगे फ्लाईओवर चढ़ नहीं पाएगा इतने सारे बिठाकर। ये सर आइडियल बुलडोजर है, आप देखिए तो सही, ये चढ़ जाएगा। चढ़ जाएगा? चढ़ जाएगा। चढ़ा के दिखाओ। जाओ उधर जाओ। आजा आजा भैया, इतने बिठा के चलाते हो तो फिर तो रेंज आती नहीं होगी, कम चलती होगी सर समथिंग इसकी 140 किलोमीटर चली जाती है। 140 किलोमीटर? जी सर। इतने लोग बिठाकर? जी सर। ये क्या बात है दोस्तों, देखो कितने सारे लोग बैठे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 लोग, मतलब 1000 किलो का मान के चलो। ऊपर नीचे कर लोगे तब भी 900 किलो बिठा के बुलडोजर नीचे चढ़ पा रहा है।